खड़ी हुई वो आपका बच्चा खाने का टाइम हो गया देखो। खाने का टाइम हो गया। अभी भाई खाना देंगे ना इसको। तो सबको खाना दे रहे हैं। पापा पापा इसको प्याज करके दिखाओ। आप करो ना प्याज। पहले गोबर है पीछे हटो। अब देखो भाई खाना दे रहा, पहले खाना दे दे भाई। अच्छा चलो आ जाओ आ जाओ। नहीं हाथ बच्चे को लगा क्योंकि तेरा ही सेटअप हो जाएगा बच्चा। हाँ आराम आराम से बच्चे हैं ये बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं। ये ऐसे हाँ ये बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं, बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं ये। बच्चे हैं प्यारे प्यारे माशाल्लाह माशाल्लाह। ये आपको तो ऊपर नहीं जाने दे रहा। चढ़ो ना ऊपर। अभी यहाँ क्यों आ रही है? हाँ जाओ ना ऊपर जाओ। ऊपर आने नहीं दे रही है। देखो जरा इसको। अब मैं कैसे ऊपर जाऊंगा? जाने नहीं दे रही है पागली बच्ची। करो प्यार।
भाई आग नहीं आराम से पापा बोल रहा पापा ये रहा हाँ, लगता है बुखार है, इसको प्यार करो। लगता है इसको बुखार है। पापा की आंखों भी निकल रही है कब काटती है पापा इसका बच्चा है ये अच्छा है भाई खाना खिला रहा है। दादा खाइए अय्यो कहाँ मारे मुन्नी दादी आ जाओ ताई नहीं मारती आ जाओ अय्यो मारती भाई साहब भाई बाबा भाईजान साइड पर मालूम लाके उठाएगी साइड पर Thank you.